आप दिल्ली से हैं और ये मम्मी है। जब मम्मी आई थी, मम्मी जी तुम्हें क्या क्या प्रॉब्लम थी? डॉक्टर साहब मेरे पूरे यहाँ से लेकर पूरे कमर में दर्द, पूरी बॉडी में दर्द, पूरे पैरों में दर्द, सुन खड़े तक नहीं हो पाते। घुटने बहुत खराब हो रहे। हाँ, खड़े ये बताइए इस वेट में डॉक्टर क्या बोल देते थे, क्या बोलते थे? नहीं ठीक होता। वो दवाइयाँ खा रहे थे, बराबर खा रहे थे, कोई आराम नहीं। कोई आराम नहीं था। नहीं। और ये कह देते थे कि आपका कोई इलाज नहीं है और आप दवाई खाते रहे, चलते रहे। हाँ। अच्छा ये बताइए सर, तुमने कंटिन्यूस मम्मी का इलाज कराया है, मतलब मम्मी भी इलाज वाली हो और बेटे भी इलाज कराने वाले हो, तो जिससे मम्मी ठीक हुई तो आपको खुशी हुई? क्यों नहीं हुई सर? और निश्चय बता रहा हूँ कितने दिन में हमने ठीक किया है, कितने दिन में, और ये बेड पे लग जाती है, ये भी जानती मम्मी है। की तो दवाइयाँ बंद हो गई यहाँ हाँ हाँ, पर सारी अच्छा, दवाई बंद हो गई नहीं, बेड पे और लग जाती, हाँ। सब जगह परेशानी आती, लेटरिन बाथरूम हर जगह परेशानी आती, सर में दर्द के, मेरे गर्दन में दर्द है, मेरे हाथ में दर्द है, बेटा मेरा हाथ नहीं उठ रहा, कि बेटा मेरा पैर नहीं उठ रहा, यही करती रहती है। 90% मेरा पेन चला गया। चला गया। चला गया। बहुत खुश है। और ये तुम्हारी बहन जो है, ये कौन है? ये मेरी ननद है। ननद है। मैंने ये ननद जो तुम्हारी एक्सरसाइज नहीं करती, नहीं। तो इनके बारे में क्या कहेंगे? नहीं करेंगे एक्सरसाइज। क्या कहेंगे इनके बारे में, नंद के बारे में? नहीं नंद है, तुम्हारी बॉडी को ताकत नहीं लगाती है, नहीं करेंगे, नहीं करेंगे। बॉडी में ताकत नहीं लगाती है, आलसी है ना। कहीं ना कहीं तुमने आलसी, हम एक उर्दू वर्ड बोल रहे हैं आलसी वाला, हमारे उर्दू वर्ड उसमें जो आता है वो हरम आता है। अच्छा हाँ वर्ड वही है। तो जो आलस में नहीं करती तो इनके कभी तो ये कहते हैं घुटने में दर्द, कभी कहता है हाथ ना उठ रहा मेरा, कभी कहीं दर्द बताती है, ये भी एक्सरसाइज करें। क्योंकि आप दोनों साथ साथ ही तो आए थे, जबकि सही बताऊं तुम्हारी कंडीशन ज्यादा खराब थी इनसे। और जब मैंने आपको समझाया, इन्होंने पहले सर इनकी भी बहुत ज्यादा खराब थी, मेरी थी। नहीं, इन्होंने ये बताया था कि हमारी मम्मी और ये एक्सरसाइज नहीं करती, आपने चालू कर दी, मैं इन्होंने चालू नहीं की, तो इन्हें समझा थोड़ा सा, हाँ इन्हें समझा थोड़ा, ये एक्सरसाइज करें, ठीक है? आप पूछ रहे हैं और एक्सरसाइज बराबर करती रहे, और क्या नाम है, आप जैसी उम्र की ट्रीटमेंट ले सकते हैं। हाँ बिल्कुल डॉक्टर साहब ले सकते हैं, और ज्यादा उम्र के भी ले सकते हैं। कोई हड्डी टूटने का नहीं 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 ले सकते। ट्रीटमेंट लेते हाँ वो कोई फर्क नहीं, अच्छा लगता है वो तकलीफ। पूछ रहे हैं।